एक धूप भरी सुबह एक प्यासा कुत्ता दरिया के किनारे चल रहा था। अचानक इसने देखा कि एक छोटी फाख्ता झाड़ियों में फंस गई है। कुत्ते ने फौरन शाखें हटाकर फाख्ता को बचा लिया। फाख्ता ने शुक्रिया अदा किया और अलफा गई। चंद दिन बाद कुत्ता एक दरख्त के नीचे सो रहा था कि एक शिकारी आहिस्ता आहिस्ता इसके करीब आया। फाख्ता ने आसमान से खतरा देखा और फौरन शिकारी के सर पर एक छोटा पत्थर गिरा दिया। शिकारी घबरा गया और कुत्ता जाग कर भाग गया। इस दिन के बाद कुत्ता और फाख्ता हमेशा के लिए बेहतरीन दोस्त बन गए।